नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने इस चैनल टेक्निकल पीजी में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको 4440 एम्पलीफायर बोर्ड की आईसी को चेंज करके दिखाऊंगा। दोस्तों आईसी बदलते समय किन बातों को ध्यान रखना चाहिए सब कुछ इसमें बताने वाला हूं। इसके कनेक्शन के बारे में सारी जानकारी दूंगा दोस्तों कि आईसी को कैसे चेक किया जाता है, कैसे इसमें लगाया जाता है, सब कुछ जानकारी देने वाला हूँ। तो अगर आप अपने एम्पलीफायर बोर्ड की आईसी चेंज करना चाहते हैं, कुछ प्रॉब्लम है आईसी में, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोग में आने वाला है दोस्तों। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखते रहिए बिना स्किप किए हुए, क्योंकि दोस्तों जहां ज़रूरत की चीज़ें नहीं है वहाँ मैं वीडियो को फास्ट करके ही बनाया हूं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, देखते रहना कि कैसे क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप मैनुअली देख सकते हैं कि हमारी जो पहले की आईसी है, आप देख कर ही बता सकते हैं कि यह जल चुकी है। तो इसको मैंने ऑलरेडी रिमूव कर चुका है दोस्तों। हमारे पास एक नई आईसी है 4440 की, यहाँ देख सकते हैं दोस्तों। तो इसको हम इसमें लगाने वाले हैं दोस्तों। और इसे लगाने से पहले दोस्तों आपको अपने मीटर से इसे पहले चेक कर लेना है। चेक करने में क्या करना है दोस्तों, आपको अपना मीटर लेना है। कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, करके दिखा रहा हूँ दोस्तों कैसे क्या करना है। आपको मीटर लेना है, मीटर में दोस्तों आपको कंटिन्यूटी सेट करना है, ठीक है। कंटिन्यूटी सेट करके आपको चेक कर लेना है कंटिन्यूटी हो रही है नहीं। उसके बाद आपको मीटर का जो है एक प्रोब जो है इसका आपका एम्पलीफायर बोर्ड है उसके एक निगेटिव प्रोब पे रखना है और बाकी उसके और सब पॉइंटों पे चेक कर लेना है निगेटिव को छोड़कर। किसी में भी कंटिन्यूटी नहीं शो करना चाहिए दोस्तों। इस प्रकार आप इसके आईसी को भी चेक कर सकते हैं। इन दोनों को चेक कर लेने के बाद दोस्तों आपको सिंपल सा इसमें इसको फिट कर लेना है। फिट करने के बाद इसकी सोल्डिंग कर लेनी है। तो सोल्डिंग दोस्तों आपको सावधानी से करनी है। इसे देखिए इस प्रकार आप, मैंने यहाँ पे वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिया हूँ, लेकिन आप इसे ध्यान से करना। देखिए आईसी लगाते समय आपको एक बात का ध्यान देना चाहिए कि आपकी आईसी का कोई भी पॉइंट आपस में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। इसे सोल्डिंग करके इसे बारीकी से ध्यान में देकर देख लीजिए, मीटर से चेक कर लीजिए कि यह बिल्कुल शॉर्ट ना हो, एक दूसरे से अलग हो सभी पॉइंट। ओके दोस्तों, नहीं तो आईसी तुरंत ही आपकी जल जाएगी। इस प्रकार देख सकते हैं मैंने काफ़ी अच्छे से इसे सोल्ड कर लिया है। और सोल्ड कर लेने के बाद दोस्तों अब फिर मैं इसे चेक करके दिखाऊँगा कैसे क्या करना है। और इसमें तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो ऑडियो बोर्ड है, जो ऑडियो पैनल है हमारा ख़राब है। इसके लिए हम ऑक्स केबल लगा रहे हैं दोस्तों। अगर आप ऐसा नहीं बनाना जानते हैं तो हमें कमेंट करिए, मैं इसको कैसे इसमें ऑक्स केबल से चलाया जाता है डायरेक्ट, ये भी मैं इसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगा दोस्तों। तो ऑडियो बोर्ड इसमें ख़राब है, मैं डायरेक्ट इसे ऑक्स केबल के माध्यम से चलाऊंगा। और दोस्तों आईसी लगा लेने के बाद आपको इसमें हीट सिंक जरूर लगा लेनी है दोस्तों, क्योंकि जब आईसी आपका वर्क करता है तो हीट होता है, तो हीट इससे आपके हीट सिंक से रिमूव होता रहेगा दोस्तों। तो इस प्रकार देख सकते हैं इसमें एक जो है दोनों स्पीकर्स के वायर दोनों कनेक्टर्स में गए हुए हैं। तो इस प्रकार इसका कनेक्शन दोस्तों हमने इस प्रकार कर लिया है। दोनों आईसी लग गई है, एक आईसी ऑलरेडी चल रहा था, एक आईसी हमने नया लगाया है। तो इसे मैं दोनों को चेक करके दिखाने वाला हूं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है। और दोस्तों मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए ऑक्स केबल जो है हमारा ऑडियो पैनल नहीं है, ऑक्स केबल के माध्यम से मैं इसे चलाने वाला हूँ। इस प्रकार देखिए यहाँ पे जो ऑडियो पैनल का जो ऑक्स होता है उसी का सप्लाई हम यहाँ से ऑक्स केबल के लिए ले लिए हैं। इसे हम डायरेक्ट मोबाइल में इनपुट कर रहे हैं और इनपुट करके मैं इसे चला रहा हूँ। देखिए यहाँ पे चल रहा है, काफ़ी अच्छी साउंड आ रही है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपका ऑडियो पैनल ख़राब भी है फिर भी आप ऑक्स केबल की मदद से चला सकते हैं। तो मैं इसका स्पीकर आईसी का दूसरा जो है दूसरी आईसी को मैं चेक करके इसमें दिखा रहा हूँ। फिर इसको मैंने दूसरे आईसी में लगा दिया और दूसरे आईसी में लगाने के बाद दोस्तों मैं इसे भी चेक करके आपको दिखा रहा हूँ कि अब आवाज़ दोनों आईसी से आ रही है। इस प्रकार देख सकते हैं दोस्तों आप, आवाज़ दोनों आईसीयों से आ रही है। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।